एक नई शुरुआत करना। मैं तुम्हारे साथ जिंदगी बिताना चाहती हूँ। क्या तुम मेरे पति बनना चाहोगे? किसी ने कुएं के पानी में जहर मिला दिया। वो जानते थे कि सही तरीके से लड़कर वो तुम्हें या कीज़ों को नहीं हरा सकते, तो उन्होंने ऐसी नीच हरकत की। निर्दयी लोगों ने उस बेचारी मासूम कोयोकी को भी मार डाला।